सोनुआ रेलवे स्टेशन। सोनुआ रेलवे स्टेशन झारखंड राज्य के पश्चिम सिंहभूम जिले में पड़ता है। सोनुआ रेलवे स्टेशन दक्षिण पूर्व रेलवे जोन के चकधरपुर डिवीज़न में पड़ता है। सोनुआ रेलवे स्टेशन चकधरपुर राउरकेला रेल मार्ग पर स्थित है। सोनुआ रेलवे स्टेशन का स्टेशन कोड SWR है। सोनुआ रेलवे स्टेशन पर प्लेटफॉर्म की संख्या 2 है। सोनुआ रेलवे स्टेशन पर 4 पैसेंजर ट्रेनों का ठहराव है। चकधरपुर से सोनुआ रेलवे स्टेशन की दूरी 21 किलोमीटर है और राउरकेला से सोनुआ रेलवे स्टेशन की दूरी 80 किलोमीटर है। धन्यवाद। फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ।